और मैं ह्यूज टेलीविजन फैन थी कसौटी जिंदगी की, क्योंकि सास भी कभी बहुत ही कहानी घर घर की थी. आई यूज्ड टू वॉच, मतलब मुझे मिली है बरखा से इनसे जो बहुत ही फिल्मी है. देयर इज अ थिंग इन आवर हाउस की पापाज फेवरेट डॉटर इज द मिडिल वन, द मिडिल डॉटर. मम्माज फेवरेट इज द एल्डेस्ट वन एंड आई एम द सिस्टर्स फेवरेट. क्या बात है, सो नाइस, दिस इज सो कूल मैन. मुझे तो आई थिंक बचपन से शादी करनी थी. बचपन से शादी करनी थी, मतलब ये क्या होता है? मुझे पढ़ाई नहीं करनी थी. मैंने somehow अपना ग्रेजुएशन किया. I तो told my after 12th मैंने डैड को बोला मुझे और पढ़ाई नहीं करनी है. And he was like, ग्रेजुएशन तो कर लो at least. तो मैंने कहा अच्छा ठीक है. ऑडियंस को फील करवाना जो आप फील कर रहे हो, आई थिंक दैट इज एक्टिंग. दैट इज द ओनली थिंग. This is Himanshu Ashok Malhotra and I welcome you all to Sharing the Spotlight. Aaj ki hamari guest behad khas hain. She's someone I truly like. She comes across as a fighter in life, but when you meet her, you realize how simple her upbringing and thought process is. She's a wife, a daughter-in-law, a mother, yet she balances all these roles in her life perfectly. I have an immense respect for who she is. Please welcome the beautiful, stunning and super fit Barkha Sengupta. Thank you so much for being here. Very, very grateful, thankful to you for being here. I'm so glad I'm here actually, finally. How nice. सबसे पहले तो बताओ, how are you so fit? Oh God. I mean, this is unbelievable. You are a mother, you are a wife. I mean, it's amazing. I've been asked this question so many times. I'm so sure about that. So many times. And I wonder, I mean, so what if I'm married and so what that I've had a baby? It's a natural process. Correct. Like everybody who's into fitness, I mean, nowadays people are into fitness so much. They're working out, controlling their diet. So it's a normal process. The only thing is, yes, after you have a baby, you have about 20 kgs that you have to lose. After you have a baby, that's exactly where I was coming from. Yes, uski wajah se main janna chah raha tha ki itna mushkil hota hai. Weight hota hai. Yes. But you have to keep at it. I think that's the only thing. I think bahut mehnat lagti hai lekin 1 year, it took me 1 year, honestly. It took you 1 year. Yeah. It is really, really difficult. It is, it is really commendable. Tough. But the thing is that, yeah, you know, I know of a lot of women who have a baby, want to lose the weight, and say, ki, achha, abhi to bachcha chota hai, thoda bada hoga to start karenge. Abhi to, you know, she needs me or he needs me, the baby needs me. The thing is that you have to start immediately. Immediately. And I think that's the only thing that I did. 15 days after my delivery, I was in the gym. And that's even though my doctor told thing. me, take some rest, hamare India mein zyada hota hai ki aaram karo. Bahut protective bhi hai na yahan par. You know, and even during my pregnancy, for till my 7th month, I was working out in the gym, like properly. Weights, of course, lighter the. Correct, absolutely. Aur, you know, वो वर्कआउट्स थोड़े कम कम होते गए, बट आई वॉज वर्किंग आउट. मैं जिम में जाती थी, मुझे लड़के ऐसे लुक देते थे, यू नो, कि इतना बड़ा. एंड वो ट्रेनर्स आके मेरे हस्बैंड को पूछते थे कि ठीक है, यू नो, दे वुड गिव यू दैट लुक. वो ऐसा लगता था कि क्यों, सो व्हाट इफ आई एम प्रेग्नेंट. मैं नॉर्मल हूं ना, आई एम हैविंग अ बेबी, इज अ नॉर्मल प्रोसेस. सो वो लुक्स आते थे, प्रोबब्ली दे वर स्कैर्ड कि मतलब आपको कुछ होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं. इट्स अ टैबू, आई थिंक हमारे कंट्री में वो ज्यादा ही वो है कि अरे प्रेग्नेंट है, इसको तो घर पे आराम करना चाहिए. सो दैट्स व्हाट आई डिड एंड That's why I'm so fit. So nice. This is amazing. मुझे बताओ बचपन कैसा था? Oh God, बचपन. तो मैं आमी. You belong to Calcutta? No, I don't belong to Calcutta. Originally कहाँ से? So actually सब लोग ये मानते हैं कि मैं बंगाली हूँ. क्योंकि आप बरखा से ना, मैं बरखा सेनगुप्ता हूँ. But मैं बंगाली नहीं हूँ, मैं पहाड़ी हूँ. अच्छा पहाड़ी हैं? कुमाऊनी, yes. मेरी शादी बंगाली से हुई है. मुझे लगता था आप बंगाली हैं. शादी बंगाली से हुई है, but otherwise मैं पहाड़ी हूँ. बरखा बिष्ट. बाद में कन्वर्टेड. कुमाऊनी, from कुमाऊ. अच्छा from कुमाऊ. From there. पहाड़ी हैं फिर तो. हाँ जी, बिल्कुल. So बचपन was actually अलग अलग सिटीज में बीता है, क्योंकि मेरे डैड आर्मी में थे. सो एवरी 2-3 ईयर्स वी वर शिफ्टिंग एक जगह से दूसरी जगह, एक स्कूल से दूसरा स्कूल. बट इट वॉज अ ग्रेट चाइल्डहुड. हम तीन बहनें हैं एंड बहुत मस्ती होती थी घर में. आप सबसे छोटी हैं? हाँ, मैं सबसे छोटी हूँ, तो सबसे ज्यादा पैम्पर्ड. पैम्पर्ड भी होंगी. आई थिंक लर्नड अ लॉट फ्रॉम माय फादर. ओके. एक इज योर फादर योर रोल मॉडल एज वेल? वेल ऑनेस्टली माय मॉम इज माय रोल मॉडल, बट नाउडेज आई मीन कंसीडरिंग द रीसेंट सिचुएशन दैट इज दैट हैव हैपेंड अबाउट द अटैक्स एंड ऑल, आई सडनली फील यार आई एम सो प्राउड दैट आई एम एन आर्मी ऑफिसर्स डॉटर एंड आई एम वेरी प्राउड. सो यस, बट दैट वाज डेफिनेटली अ ह्यूज इन्फ्लुएंस आई थिंक. एंड बिकॉज माय मॉम वाज एन आर्मी ऑफिसर्स वाइफ, I think there is an immense amount of strength that she has. जो उनमें, you know, उन औरतों में आता है जिनके husbands, you know, लड़ाई करने जाते हैं कि हाँ मेरा husband देश के लिए कुछ कर रहा है, you know, and he's protecting us or whatever. So I think वो गर्व है basically. हाँ, so that pride and एक वो strength होता है that
I think I have got from my mother, and she always taught me, ki, taught all her daughters in fact, ki you should always be fearless. Kya baat hai? Beautiful. So that is something jo maine seekha aur main ab apni beti ko sikha rahi hu ki kisi bhi cheez se mat darna. Ye alag baat hai. Sabse zyada important quality hai zindagi ki. I know. Matlab I rate this quality as the highest among everything because if you are fearless, tabhi aap zindagi mein kuch kar sakte ho, warna kuch nahi kar paoge. Warna those fears catapulate you so much. So I think ek wo ek strength jo meri mom ki thi, I think that I have got. And मैं कोशिश करती हूँ, I'm passing it on to my daughter. वो अलग बात है कि जब उसे बोलो fearless हो जाओ, तो वो अपने मम्मी पापा से भी नहीं डरती है. She believes कि आपने ही तो बोला fearless होने के लिए, तो मैं, you know, why should I be scared? बच्चे मतलब unbelievable. So she twists the whole thing and says कि मुझे डर अपने मतलब के हिसाब से, अपनी convenience के हिसाब से सब चीजें. तो मम्मा कुछ भी कहे, पापा कुछ भी कहे, I'm fearless right now. I'm fearless. She's got beautiful eyes. Thank you. Like really thank beautiful. You, me and Nana ji pe gayi. Nana ji pe gayi. Me and Amu were looking at the pictures the other night. She's like, wow, such amazingly beautiful eyes. Yes. I know. I was just talking to Ripanshi a while back. For the longest time, mere dost mujhe bolte the, acha aap sach bata de kiska bachcha hai. Itni sundar aankhein. Because you know, Indrani. Haan, because the eyes are different. Yeah, completely, eyes are yes. different. Her complexion, she's a lot fairer. Me or Indrani, dono we are on the darker side. So she's fair. She has grey eyes. She has brown. Hair and they were like, "Iska bachcha hai, now tell us." And I'm like, "Oh God!" But yeah. Sabne bahut pamper kiya bachpan mein. Meri behnon ne bahut zyada, honestly. They really love you. Yeah, they really till do. Till today, they're very close to you. Till today, so there is a thing in our house ki papa's favorite daughter is the middle one, the middle daughter. Mama's favorite is the eldest one, and I am the sister's favorite. Kya baat hai? So nice. This is so cool, man. This is so nice. You are our favorite. Mummy, Papa ki nahi, you are. Aisa sunne ko milta nahi hai. That you are the sister's favorite. Yeah. Kaisa mehsoos hota hai aaj? When you call yourself an army kid. God, very very proud. You know, and I think jab bhi main apne papa se milti hoon, now that we've grown up or we understand things, main hamesha unse, you know, I ask him about his time in the army, jab wo war pe gaye the. He got shot once. He got shot once? Yeah, he got shot in a war by the Pakistanis. And so, you know, when I hear all these things, that it just makes you feel really good. Papa ko dekhke bade hote ho, kya kya sikha? I think one of the most important things, I can't explain. So my dad has this thing of reading a lot. Okay. He loves to read a lot. He's very progressive in his thought process. Which is so progressive. Nice. Maybe progressiveness. That's the thing which is so nice, my yes. Learned. From my father, वो progressive होना। वो भी उस ज़माने में। उस ज़माने में। Imagine, you know? जब इतना so, world इतना regressive, हमारा देश actually इतना and regressive। And you're the father of three daughters. Kind of progressive thought process that he had. मतलब 12th के बाद से, like I said, कि हम सब घर से बाहर थे। My dad said, like हम लोग देहरादून में थे, and I've studied in Pune. So 12th के बाद। You studied in Pune? Yes, okay. I was in Pune. So 12th के बाद हम, I was out. I was staying in a PG. Taking care of everything, doing everything on my own. So we've not felt, matlab 12th is like 12th is year what, 16, 17 years around old? That, 16. Yeah, yes. And it was a thing, 16, 17, uske baad beta out of the house. Go this out, is like a study. Very American system, yeah, which is so nice know. That, you know, once you're around that, so aap, you know. Absolutely. Hmm. So I think wo, I've had such a great college life, I've enjoyed life, I've been independent. And I think wo aaj bhi मुझे इतना हेल्प कर रहा है बिकॉज मेरे जो इन-लॉज हैं दे आर सो हैप्पी दे से दैट शी इज सो इंडिपेंडेंट वो काम भी कर रही है घर भी संभाल रही है बच्चे को भी देखभाल कर रही है सो आई थिंक इट्स रियली हेल्पफुल दिस इज सो नाइस दिस इज आई मस्ट क्लैप फॉर यू दिस इज रियली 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 नाइस मतलब ये कहना आसान है लेकिन बहुत मुश्किल हो जाता है कभी कभी उस संतुलन को मेंटेन करना उस बैलेंस को मेंटेन करना बीइंग अ वाइफ बीइंग अ मदर यू नो वर्किंग एज वेल जिस तरह के हम काम करते हैं खासकर एक्टिंग और जिस तरह का टेलीविजन में काम होता है 12 घंटे एक डेढ़ घंटा आना एक डेढ़ घंटा जाना 14-15 घंटे ऐसे निकल जाते हैं लेकिन सब चीज़ों को मैनेज करना बरखा काबिले तारीफ है मैनेजिंग इट मतलब कितने साल से मैनेज हो रहा है मीरा इज व्हाट 7 इयर्स ओल्ड नाउ आई थिंक जब मीरा डेढ़ साल की थी आई स्टार्टेड वर्किंग अगेन थैंकफुली आई एम मैरिड into a family जहाँ पर रोक टोक मतलब है ही नहीं अच्छा क्या बात and you know actually they're also very progressive in thinking yeah and unbelievable because they are not from an army background they are from civilian मुझे ऐसा shock लगा मैंने कहा अच्छा मतलब as they were like कि बेटा don't worry you go and work क्या बात we are there and they believe कि women should also be working that's which is so nice they think that why does she have to sit at home kind of a thing so they are very happy ki main kaam kar rahi hu and they take care of meera jab main nahi hoti so they are always around and yeah and you're also one of the artists you know whom I feel who have been working non stop as well ye jazba kaam karne ka kahan se aata I don't know mere I think you know 1.5 saal ke baad mere husband ne mujhe kaha ki ab tum ghar se
निकलो बिकॉज ही फेल्ट दैट मुझे डिप्रेशन हो रहा था घर में रह के क्योंकि मैं काम नहीं कर रही क्योंकि उससे पहले आप हमेशा इंडिपेंडेंट रही हैं हमेशा काम करती रही हैं नहीं नहीं आई एम ओके बट ही सेड कि नहीं आई नो यू आर नॉट ओके आई थिंक समवेयर ही आल्सो अंडरस्टूड दैट शी नीड्स टू वर्क आप अंदर घुट रही होंगी मुझे लगता है हां यू नो ये जज्बा लाइक यू सेड उससे आता है दैट एट द एंड ऑफ द डे आई फील कि मैं कुछ कॉन्ट्रीब्यूट कर रही हूँ हमारी जिंदगी में मेरी और इंद्रनील की जिंदगी में ब्यूटीफुल यू नो फाइनेंशियली बोल लीजिए या जो भी बोल लीजिए बट देर इज अ कॉन्ट्रीब्यूशन दैट आई एम डूइंग एंड दैट मेक्स मी फील वेरी कम्प्लीट मुझे लगता है कि ठीक है यू नो आई एम अ गुड वाइफ आई बिलीव आई एम अ गुड वाइफ आई एम टेकिंग केयर ऑफ नील आई एम टेकिंग केयर ऑफ हिज नीड्स आई एम अ गुड मदर बट यू नो टू द हाउस वॉट एम आई कॉन्ट्रीब्यूटिंग आई थिंक दैट इज समथिंग दैट मेक्स मी वॉन्ट टू वर्क यू नो सो ये जज्बा है इसके पीछे हाँ This film launched Amitabh Bachchan as angry young man of Bollywood. Shakti? No. Sorry. This film launched Amitabh Bachchan as the angry young man. Deewar. Of... No. Oh. Quick, it's easy. I just know angry young Zanjeed. Man. Zanjeed. Oh damn. Preeti Zinta made her debut in this movie. Preeti Zinta. Yes. Dil se. Yes. Who directed Shah Rukh Khan, Madhuri Dixit, Aishwarya Rai Bachchan, starrer Devdas. Sanjay Leela Bhansali. Yes. It was easy. Name Aamir Khan's character name in Lagan. Quick. कुछ गांव का नाम था हेल्प गांव का नाम भुवन आमिर खान का नाम था आप लोग ही बता दो आके यहां पर व्हिच ऑफ दीस कैरेक्टर्स वाज नॉट वन ऑफ द प्रियंका चोपड़ा सेवन हस्बैंड इन सात खून माफ व्हिच वाज नॉट इरफान खान जॉन इब्राहिम नील नितिन मुकेश सैफ अली खान गुड व्हाट प्रोफेशन डज संजय दत्त फेक इन लगे रहो मुन्ना भाई डॉक्टर नो हिस्ट्री प्रोफेसर व्हिच फेमस डायरेक्टर मेड हिज एक्टिंग डेब्यू इन दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे करण जौहर यस व्हिच अमरीश पुरी फिल्म फीचर्स द आइकॉनिक डायलॉग मो टाइम खत्म हो गया मो गैम्बो खुश हुआ मिस्टर इंडिया विल गो अनदर 30 सेकंड्स क्विकली व्हिच ऑफ दीस अमिताभ बच्चन फिल्म्स हैड द टैग लाइन इट्स ऑल अबाउट लविंग योर पेरेंट्स बागबान वाज नॉट अबाउट लविंग योर पेरेंट्स बागबान वाज द ऑपोजिट करण जौहर फिल्म कभी खुशी कभी गम हु प्लेड द इन फेमस विलन गब्बर इन शोले Amjad Khan. Farhan Akhtar made his directorial debut with this film. Simple. But Aamir Khan, Saif Ali Khan, Akshay Khanna. Dil Chahta Hai. Okay. Which actress debut opposite Shah Rukh Khan in Om Shanti Om? Deepika Padukone. Which Rajesh Khanna film had the iconic dialogue Pushpa, I hate tears? Anand. Amar Prem. Which Bollywood actor played TV show host Prem Kumar in And Slumdog Millionaire? Anil Kapoor. Vishal Bhadwaj's film Heather is based on which Shakespearean play? Oh, Hamlet. Hamlet, yes. Yeah. Perfect, so nice. Oh my God. My husband would have got all the answers. Really, right? He loves films? He's an encyclopedia on Bollywood. About films. Neel ke saath kis tarah ka rishta hai? Oh, 11 saal ho gaye. 11 saal ho gaye? Shaadi ko 11 saal ho gaye. And I think before that. You started dating when you were in this show, na? Pyar ke do naam. Pyar ke do naam ek raat hai ek shaam. 1.5 saal, we were dating each other and we were like, achha, ab shaadi kar lete. Immediately. Mujhe toh, I think, bachpan se shaadi karni thi. बचपन से शादी करनी थी मतलब ये क्या होता है बचपन में शादी करनी थी बचपन से शादी करनी थी मुझे था कि मैं कब शादी करूं टेलिंग यू मुझे पढ़ाई नहीं करनी थी मैंने समहाउ अपना ग्रेजुएशन किया मैं आई तो टोल्ड माय आफ्टर 12th मैंने डैड को बोला मुझे और पढ़ाई नहीं करनी है एंड ही वाज लाइक ग्रेजुएशन तो कर लो एटलीस्ट तो मैंने कहा अच्छा ठीक है यू नो देन आई वाज लाइक ओ कॉलेज ओके लेट्स गो टू कॉलेज सो आई फिनिश्ड माय ग्रेजुएशन मैं उसके बाद शादी करना चाहती थी And my dad is like... Are you very romantic at heart? I'm very romantic. Maybe it comes from there. Mills and Boons. Prince Charming and I want to get married and this and that. Yes. I just wanted to get married. By chance, मैं मतलब acting में वो हो गया, you know, and then I started. बचपन से actor बनने का कोई शौक नहीं था? नहीं. मैं जब college में थी, मैं modeling करती थी. Okay. So modeling का मुझे शौक Which is understandable looking at you, yes. कि आप मॉडलिंग कर रही होंगी हाँ बट हाइट नहीं थी ना तो मैं मॉडल तो बन नहीं सकती अच्छा वो रैंप मॉडलिंग टाइप का सो उसके बाद देन जब टेलीविजन एक्चुअली मैं ह्यूज टेलीविजन फैन थी सो आई यू वाज ह्यूज टेलीविजन फैन या डूड यू डोंट नो मतलब कसौटी जिंदगी की क्योंकि सास भी कभी बहुत ही कहानी घर घर की थी आई यूज्ड टू वॉच मतलब मुझे मिली है बरखा से इनसे जो बहुत फिल्मी है जो बचपन से टेलीविजन देख रही है मिल्स एंड बून की स्टोरीज पढ़ रही है उनको शादी करनी थी बचपन से उनको मतलब आई एम टेलिंग यू दिस पीपल मुझे ऐसा लगता था कि यू नो मुझे आई गॉट इन टू एक्टिंग बिकॉज ऑफ टेलीविजन बाय द वे और मैं कभी फिल्म एक्टर बनना नहीं चाहती थी एंड दैट्स व्हाई आई एम नॉट इवन डूइंग फिल्म्स आई हैव ओनली डन टेलीविजन मैंने एक आध अवधि आई रियली लाइक योर वर्क इन रामलीला थैंक यू सो मच बहुत ही कमाल का काम था इवन राजनीति आल्सो रामलीला
एंड राजनीति है yes. So, वो that just came my way. पर मैंने इसे बॉम्बे आके कभी फिल्म्स में ट्राई नहीं किया. मुझे सिर्फ टेलीविजन करना था, मुझे बहू बनना था. आई एम टेलिंग यू इट इज सो अनबिलीवेबल. आप बहुत फिल्मी और बहुत ड्रामेटिक है. हाँ, maybe. मेरी बीवी भी ऐसी है ना, मुझे मालूम है, इसलिए आई कैन अंडरस्टैंड क्लियरली. आई लव इट, आई लव इट. एंड इट जस्ट केप्ट हैपनिंग देन. टेलीविजन जस्ट केप्ट हैपनिंग फ्रॉम वन शो टू अनदर शो. वो होता ही रहा. कभी एक्टिंग के बारे में किसी ने कुछ कमेंट किया या कोई ट्रेनिंग की थी पहले से? क्योंकि जब आप तैयार नहीं होते तो लोग शायद सही तरीके से लेते भी नहीं है. सो मैंने एक्टिंग का कोई ट्रेनिंग तो नहीं लिया था. ऑफकोर्स मैं आई जस्ट एंटर्ड, केम इन टू द इंडस्ट्री. आई थिंक दी ओनली थिंग मुझे जो लोग बोलते थे कि मेरा एक एक्सेंट था. And I'll tell you why, because acting करने से पहले I was a voice and accent trainer. Okay. और मैं American accent में train करती थी लोगों को. So एक वो American accent थोड़ा वो, because मैं रोज़ वो बोलती थी, तो मेरे हिंदी में भी वो accent आ गया था. So that was the only thing जो मुझे बोला था कि थोड़ा accent है. सुधार लो मैम. हाँ. So television कर रहे हो वो भी. सीखने की चाह हमेशा रही है. सीखने की चाह हमेशा रहती है. आई थिंक वो तो कभी खत्म ही नहीं होती है. बहुत लोगों में नहीं होती, ऐसा नहीं है, हर किसी में नहीं होती, बहुत कम लोगों में होती है. टेलीविजन में हो सकता है, एंड आई डोंट ब्लेम एक्टर्स, क्योंकि टेलीविजन आपको एक इतने कंफर्टेबल जोन में डाल देता है ना. एक तो आप जो एक कैरेक्टर प्ले करते हो, आप एक साल दो साल वो कैरेक्टर प्ले कर रहे हो, तो वो कैरेक्टर बिकम्स योर स्किन. ट्रू दैट. तो आपको उसमें मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वही कैरेक्टर आप रोज प्ले कर रहे हो. तो आई थिंक वो थोड़ा लैक्स हो जाते हैं एक्टर्स कभी कभी. बट लाइक आई सेड, आई डोंट ब्लेम देम. बट हाँ, आई थिंक कोशिश करनी, वो एक मोटिवेशन, लाइक आई सेड, एक मोटिवेशन खुद का करना पड़ता है कि आज मैं वही चीज करने जा रही हूँ, लेकिन मैं कल से बेहतर करूंगी. सही बात है. सो नाइस, ब्यूटीफुल. इट्स अ सेल्फ मोटिवेशन दैट यू हैव टू डू. डिफाइन एक्टिंग फॉर यू अकॉर्डिंगली. क्या होगी एक्टिंग? ऑडियंस को फील करवाना जो आप फील कर रहे हो. आई थिंक दैट इज एक्टिंग. वेरी नाइस. दैट इज द ओनली थिंग. आप जो भी कैरेक्टर प्ले कर रहे हो, मैं मेथड एक्टर नहीं हूँ. ओके. मुझसे आप 10 बार रिहर्सल करवाओगे, मैं उसके बाद परफॉर्म, हां, आई कांट डू, मर जाता बेसिकली, खत्म हो जाता है. नो, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम. इनफैक्ट लॉट ऑफ आर्टिस्ट एक्चुअली गोस थ्रू द सेम थिंग. इनफैक्ट मेरे साथ भी है, इनफैक्ट अम्मू के साथ भी है. आपने 3-4-5 बार कर रही है, एवरीथिंग स्टार्ट्स बिकमिंग मैकेनिकल. एब्सोल्युटली मैकेनिकल. ब्रिलियंट एक्टर यार. अमृता. अमृता इज फैंटास्टिक. सो ब्रिलियंट. शी इज सच अ नेचुरल. नेचुरल. सच अ ब्लेस्ड एक्ट्रेस. सो इट जस्ट स्टार्ट्स बिकमिंग, यू नो, वेरी वेरी डिफिकल्ट देन. फिर उसके अंदर का वो रस जो होता है ना, जिसमें मजा आता है, वो खत्म होना शुरू हो जाता है. देन इट बिकम्स वेरी मैकेनिकल. बड़ी अच्छी बात की जो आप फील कर रहे हैं वो सामने वाले तक फील होनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे एक्टर्स फील करते हैं लेकिन सामने तक कुछ पहुंचता नहीं. बट दिस इज ऑल्सो वन थिंग दैट आई थिंक संजय लीला भंसाली के साथ जब मैंने काम किया था. रामलीला. हाँ जी. बट दिस इज समथिंग दैट संजय जी फॉलोज थ्रू आउट. वो कोई भी आपका शॉट देखेंगे एंड ही विल से कि ये मेरे हार्ट को टच नहीं किया. ही सेज इट कि मेरे दिल को नहीं छुआ. हाँ, मेरे दिल को नहीं छुआ. सो ही विल डू अ रीटेक एंड देन एट टाइम्स यू आर कंफ्यूज एंड यू आर टेलिंग संजय सर कि सर मतलब कैसे छुआ मैं आपके दिल को, क्या करूं. बट ही विल नॉट टेल यू. ही सेड जस्ट फाइंड योरसेल्फ. या सो नाइस. सो ही विल नॉट टेल यू दैट व्हाट यू शुड डू, बट ही सेज इट डिडंट टच मी. खुद वो निकाल कर लाओ कि आप कैसे किसी दूसरे इंसान को टच कर सकते हो. सो दिस इज अ ग्रेट सेल्फ डिस्कवरी प्रोसेस. सो यस, सो दिस इज समथिंग दैट आई रियलाइज्ड बिकॉज आई वाज लाइक ओके, आई सेड आई हैव टू डू दिस ऑन माय ओन. So yeah, it's been quite a learning process. Ant-Man. Ant-Man, Cheetir Manush. Cheetir Manush. Nice Manush. Actually. Second, hills have eyes. Porbote chok ache. Porbote chok ache. Chok ache. Ache. Eyes. Haan. Okay. Ghost Rider. Bhute Rider. Rider ka nahi pata. Bhute Rider. Chalo aage badhte. Black Panther. Black Panther. Kalo Kalo Bag. Kalo Bag. Haan. Doctor Strange. Doctor Strange. Oh, Baba Re. Oh, Baba Re. Onno Rokum. Onno Rokum. Onno Rokum. Haan. Onno Rokum. Time bada do, thoda main bhi seekh leta hu isko. Spider-Man. Makri Manush. Makri Manush. Ye to easy tha. Makri Manush. Pehle wala bhi asan tha, wo sam Manush. Ant-Man wala bhi. Iron Man. Iron Man. Loha Manush. Noir Manush. Noir Manush. Wow, this is amazing, man. Cheers to that. हस्बैंड का कितना सपोर्ट रहता है लाइफ में? आई थिंक 200%. 200%. माय हस्बैंड नील बहुत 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 सपोर्टिव हैं, बहुत ज़्यादा. आई मीन इट्स अनबिलीवेबल. 9 to 9 हम लोग शूट करते हैं, कभी 9:30 हो गए, कभी 10 हो गए, कभी 11 बज जाते हैं. करना पड़ता है, करना पड़ता है. पर वो कभी प्रेशर नहीं रहा है कि घर क्यों नहीं आए हो अभी तक, यू नो, काइंड ऑफ अ थिंग. सो ही अंडरस्टैंड्स एवरीथिंग एंड ही अंडरस्टैंड्स. आई थिंक क्योंकि वो खुद एक्टर हैं, आई थिंक वो बहुत इंपॉर्टेंट है. बट इवन देन आई वुड सी कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो खुद एक्टर्स होकर भी अपने स्पाउसेस को वो फ्रीडम नहीं दे पाते हैं. सो आई थिंक आई एम वेरी ब्लेस्ड. एंड लेट मी टेल एवरी बट बाय द वे कि 11th एनिवर्सरी हमारी थी. ही फॉरगॉट कि हमारी एनिवर्सरी थी. एंड
मैंने भी उनको रिमाइंड नहीं किया ना, आई सेड इट्स ओके, मैं भी बहुत अंडरस्टैंड. बट आप तो कहते हैं मेमोरी को सब याद रहता है, फिर एनिवर्सरी कैसे भूल गए? मतलब इमेजिन पूरी फिल्मों के एनसाइक्लोपीडिया याद है और एनिवर्सरी भूल गए. एनिवर्सरी बट मी आल्सो द वेरी अंडरस्टैंडिंग वाइफ दैट आई एम, वेरी अंडरस्टैंडिंग. मैंने कुछ बोला नहीं, वो अपने शूट पर गए एंड एवरीथिंग. और मेरे इन-लॉज ने मुझे विश किया एंड शाम को दे विश्ड मी इन द इवनिंग, वो कहीं गए हुए थे तो शाम को ही उन्होंने नील को भी विश किया एंड ही वाज लाइक आप फोन रखो मुझे मैंने अपनी वाइफ को कॉल करना है. तो शाम के 7:30 ही विश्ड मी. बट लाइक आई सेड 11 साल के बाद, एंड आई थिंक इतने साल के बाद ये चीजें इतनी मैटर नहीं करती. आई थिंक इट्स मैच्योरनेस एंड एवोल्यूशन आल्सो इन अ रिलेशनशिप, इट मैटर्स. बट आप मतलब आप जान नहीं लोगे किसी की इसके ऊपर. आप एक दिन को पकड़ के नहीं बैठ सकते ना, आप इतनी सारी चीजें इंसान कर रहा है. व्हेन आई सी माय लाइफ एंड आई सी कि मुझे जो फ्रीडम, जो इंडिपेंडेंस, जो अंडरस्टैंडिंग अपने हस्बैंड से मिली है, अगर वो प्यार नहीं है तो फिर क्या है. मैं एक फिल्म शूट कर रही थी विक्रम भट्ट के साथ, मतलब मुझे ऑफर हुई फिल्म एंड द शूट वाज इन लंदन एंड कुछ 45 डेज का स्केड्यूल था जो कृष्णा ने डायरेक्ट किया. हाँ, सेम फिल्म दैट वन. एंड मैंने नील को बोला, आई सेड नहीं यार 45 डेज आई सेड बहुत लंबा है, मैं नहीं जाऊंगी. यू नो आई सेड यू नो लीविंग यू एंड लीविंग मीरा, यू नो कि मुझे नहीं लगता मैं कर सकती हूँ. एंड ऑलमोस्ट अ वीक आई डिडंट गेट बैक टू देम, आई वाज नॉट श्योर. एंड नील जस्ट टोल्ड मी, ही सेड डोंट इवन थिंक अबाउट इट, ही सेड जस्ट गो, जस्ट गो. एक हफ्ता हुआ था मुझे वहाँ गए हुए एंड आई कॉल्ड अप माई हस्बैंड, मैं रो रही थी ना, आई सेड कि आई कांट डू दिस, आई हैव टू कम बैक, आई हैव टू कम बैक. मुझे ऐसा था यू नो, बट ही सेड डोंट वरी, जस्ट यू नो ही इनकरेज्ड मी एंड सेड जस्ट डू इट, जस्ट डू इट काइंड ऑफ अ थिंग. सो वो बहुत सपोर्ट रहता है आई थिंक, टू हैव अ हस्बैंड, टू हैव अ स्पाउस हु अंडरस्टैंड्स यू, अंडरस्टैंड्स योर ड्रीम्स एंड यू नो मेक्स दोज ड्रीम्स एज अ पार्ट ऑफ हिमसेल्फ एज वेल, व्हिच इज सो नाइस. एग्जैक्टली, वरना लोग अपने में इतने ज्यादा उलझे हुए हैं कि दूसरे के बारे में सोचने का समय नहीं, इवन हस्बैंड एंड वाइफ फॉर दैट मैटर. Yeah. If God granted you one wish, if God granted me one wish, कौन सी पूरी करना चाहोगे? Oh my God, that's such a tough one. यार ये बहुत मुश्किल show है, मतलब ऐसे सवाल कभी answer नहीं किया अपनी life में. कभी सोचा नहीं ना इन सब चीजों के बारे में. Deep within, my only wish as of now is I wish that women were safe in this world. That's one thing I deeply wish for. Top 5 things in your bucket list. I don't even have a bucket list, man. I don't even have a bucket list. Make one when you go home today. I'm just too busy with my life. I think, and now that you ask me, bucket list, जैसे पूछा ना मेरे को सिर्फ अपनी बेटी का ध्यान आ रहा है कि मैं बेटी को यहाँ भेजना चाहती हूँ. Like I want her to study abroad. I want her to do this. मेरे bucket list सिर्फ बच्चों को लेकर ही है. I know. Not the kids. I just realized कि मैं I'm completely lost in my child. But what is mine? Traveling a lot, which traveling I do. Lot, I think मैं अभी नहीं travel करते हैं बहुत. I don't have a bucket list honestly. Oh my God. Yeah, make a bucket list. It is important. Shit, but actually, I have to tell you this, Himanshu, coming on the show, I've just realized I don't have a bucket list. You should. My life is just mera revolving ghar, mera around pati, the child. Mera bachcha, mera kaam. But this is one thing I'm going to take back from this show, that so I need nice. To have a bucket list. Bucket list. I don't. Heart. Indraneel. Goals. Relationship goals. My parents. Self-love. Love yourself. Self-love. Self-love you should do for yourself. Yeah, I'm telling yourself. You. I should because do everything myself. Is from everything no, is for me that yes. Self-love. I love myself. But हाँ औरों को ज्यादा करती हूँ. औरों को ज्यादा करती हूँ. तो self-love नीचे है फिर actually. Passionate. Motherhood. Motherhood. So nice. मैं सोच रहा था लोग acting के बारे में बात करते हैं but I'm so happy that you said that also. Motherhood. Humanity. Bring up a humane child. Bring up a humane child. Very nice. Very nice. Very nice. Faith. God. Soul detoxification. Spending time with my daughter. Oh, total so soul cute. Detoxification. Mother is speaking. And also off social media. I think that is soul detoxification. Off social media. Yes. Just get off social media. Yes. Music. Dancing. Miracle. Giving birth to a child. Beautiful. Family. My world. Your world. Forgiveness. Always give it. Always forgive. Always. Do you always. Forgive? Always. Always? Always, yeah. I saw something in the eyes on forgiveness. कैसे बोलो? When I'm saying दे दो, of course, I'm talking forgive about... Forgive people. हाँ, उन लोगों के बारे में जो आपके inner circle में है, जो आपकी जिंदगी में आपको इतने अहम हैं. सही बात. कि उनको अगर आप forgive नहीं कर पाए, तो I think आप as a person, आप, you have failed as a person. क्या That's बात? That's what I feel. Beautiful. कि वो लोग हैं जिनको आपने अपनी life में include किया है. अगर उन लोगों को जिनको आपने खुद चूज किया अगर आप फॉरगिव नहीं कर पाए तो आई थिंक समवेयर आप एज एन इंसान आप कहीं ना कहीं चूक गए हो. सो आई थिंक दैट इज माय थिंग ऑन फॉरगिवनेस. एंड बहुत बड़ी बात है.
बहुत बड़ी बात है पर बहुत मुश्किल भी है ये करना. मुश्किल तो जिंदगी में है चीजें, लेकिन क्या होता ना अगर आप कोशिश करते हो तो इतना मुश्किल नहीं है कि ना किया जा सके. And not only to forgive, forgive and forget. Forget. लोग ऐसे बोलते हैं बड़ी सच है एक्चुअली, क्योंकि माफ करके दिल में रखना और उसको बार बार निकालना और उसको बार बार चुभोना, फिर क्या फायदा, फिर आपने क्या माफ किया. You have to forgive and forget. Forget. मतलब अपने जहन से ही निकाल देंगे उस बात को. आई थिंक वो एक चीज है दैट आई ट्रूली बिलीव कि आप जितना दो आई थिंक आपको उतना ही प्यार वापस मिलेगा फ्रॉम योर लव्ड वंस. करेक्ट. सो नाइस, सो नाइस, सो नाइस. यू जस्ट पुट आउट इन द राइट वर्ड्स. दैट्स व्हाट आई सॉ एंड आई फेल्ट दैट यू कैन से द करेक्ट थिंग्स इन द करेक्ट मेजर फॉर पीपल टू अंडरस्टैंड एंड एब्जॉर्ब इट. चलो बताओ व्हाट इज द हार्डेस्ट सैक्रिफाइस यू हैव मेड टिल टुडे. सो दिस इज अनदर रीडिंग जो माय फैमिली सेज अबाउट मी कि मैं बहुत ज्यादा एडजस्टिंग हूँ. सो कभी अडैप्टेबिलिटी, अडैप्टिंग वो बचपन से आई है मुझे लगता है. सो मुझे कभी लगता है कि मैं कुछ चीजें करती भी हूँ मुझे लगता ही नहीं कि मैंने कुछ सैक्रिफाइस किया है. बिकॉज यू आर सो इमोशनल एंड सो रोमांटिक. कभी दिल भी टूटा? ओ बहुत बार. अच्छा बहुत बार. हाँ ओके. हाँ बहुत टूटा भी है तोड़ा भी है. तोड़ा भी. अच्छा हो वहाँ फिर ठीक है. हाँ थोड़ा ज्यादा है वैसे. अच्छा थोड़ा ज्यादा. बट हाँ हाँ. नो नो आई गेट हर्ट. आई लाइक दिस थोड़ा ज्यादा. नो नो बट आई गेट वेरी हर्ट. वेरी हर्ट. एंड माने यू अटैच योरसेल्फ वेरी क्विकली. यस एंड नॉट ओनली टू लाइक बॉयफ्रेंड हो या नॉट ओनली कोई भी रिश्ता हो सकता है. मैं बॉयफ्रेंड की स्पेसिफिकली बात नहीं कर रहा. आई अटैच माय सेल्फ टू पीपल अ लॉट. अ लॉट. प्रायोरिटाइज दिस फोर थिंग्स इन योर लाइफ. करियर, फैमिली, बिलवड, माय सेल्फ. Family, beloved, career, myself. सबसे नीचे आ गए. Self love ऐसे इतना कम है. मैं अपनी favorite नहीं हूँ. मैं अपनी favorite नहीं हूँ. Yeah, that's like the new tagline. मैं अपनी favorite नहीं हूँ. But I don't feel bad about it. That's okay. I mean, that's everyone's priority. हाँ, it works for me. I want you to close your eyes for 15 seconds. Okay, and? एक सवाल पूछूंगा मैं. Okay, आंखें बंद करके. I will ask you a question. हाँ. जो भी आपको जवाब आए आप बोल देना बस. That's it. कोई ऐसी accomplishment आपकी जिंदगी की जिसकी वजह से आपकी sisters ने या आपके माता पिता ने बहुत proud महसूस किया हो. चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई है. यही हम चाह रहे थे और कुछ नहीं. So okay, I will say, पता नहीं accomplishment है या नहीं, but मैं जब actor बनना चाहती थी, मेरे dad completely against थे, like completely against. Okay. I remember जिस दिन मैं घर छोड़कर बॉम्बे आई थी, मेरे डैड ने मेरी शक्ल भी नहीं देखी. ही लॉक्ड हिमसेल्फ इन द रूम. ही डिडंट मीट मी. और बॉम्बे आने के आई थिंक ऑलमोस्ट 2 महीने तक माय डैड डिडंट टॉक टू मी. और मुझे मेरा बॉम्बे आना विदाउट एनी सपोर्ट फ्रॉम एनीबडी. इन फैमिली, फैमिली का सपोर्ट तो हमेशा चाहिए होता है. सही बात, हर किसी को चाहिए. दैट वाज अ टफेस्ट थिंग फॉर मी टू डू. एंड यू कैन नॉट इमेजिन कितना प्रेशर था मेरे ऊपर कि अगर मैं फेल हो गई तो कैसे घर पे. सो घर पे मैं हाँ मुँह कैसे दिखाऊंगी काइंड ऑफ अ थिंग. I think within a year that I came to Bombay, मुझे प्यार के दो नाम मिला, you know, as a, I think that was like, मैंने मतलब सांस ली, you know, कि I've done something, kind of a thing. And after that, I think कोई ऐसी particular achievement जब पापा ने कहा हो, वाह बेटा. It was on after my first show. प्यार के दो नाम that I got, which was almost a year later. उससे पहले he didn't think. He said कि अच्छा शौक पूरा हो गया तो वापस आ जाओ. 2 महीने बाद मुझसे बात करनी शुरू की उन्होंने. ही टोल्ड मी कि अब शौक पूरा हो गया तो वापस आ जाओ काइंड ऑफ अ थिंग. कभी रोना भी आया उस चक्कर में? यू फेल्ट डिसअपॉइंटेड, डिसहार्टेंड? सो मैं एक वो शो डोली सजा के जो शो कर रही थी, स्टोरी यही थी कि मेरी मॉम मर चुकी थी और जो मेरे फादर थे, मतलब मेरे पैदा होते ही मेरी मॉम मर गई थी और मेरे डैड मुझे हेट करते थे बिकॉज ही फेल्ट कि मेरी वजह से उनकी वाइफ मर गई काइंड ऑफ अ थिंग. और उसमें एक सीन था कि जिस दिन मेरी शादी होती है मैं उनसे आशीर्वाद लेने जाती हूँ, ही रिफ्यूजेस टू सी मी ऑल्सो. मुझे आशीर्वाद नहीं देते. और वो सीन में आई रिमेम्बर मैं एक्चुअली रो रही थी विदाउट ग्लेस बिकॉज सडनली जस्ट स्ट्रक मी वो फ्लैशबैक ऑफ द थिंग. वो मेरे डैड का दरवाज़ा जो बंद था एंड मैं दरवाजे पे खड़ी होकर ना टेलिंग डैड कि मैं जा रही हूँ एंड ही डिडंट ओपन द डोर. एंड आई एक्चुअली क्राइड जस्ट यू नो थिंकिंग कि या दिस एक्चुअली हैपन टू मी. So I think, yeah, it did hurt me a lot and I don't think I've ever told him this, but... You can tell him now. And I think that has helped me because that pressure build was on my father's side. Then that jazba came to do something. So I think that's also that made also me a more successful yeah, person absolutely. Today. I want to know, which I get this question all the time. Ek relationship ko sustain kaise karte hain? How do you sustain your relationship? Deep bond, your deep love. और हमेशा एक इंसान की तरफ से ज्यादा होता है. ये नॉर्मल कुदरत का उसूल है. तो बिटवीन यू टू किसकी तरफ से? मेरा मतलब ये कहने वाली बात नहीं है. उसको भी पता है ये, वो शी आल्सो सेज इट.
And also, I think किसी भी रिश्ते की बुनियाद ना दो चीजों पे बहुत important है. One is trust, one is respect. I have an immense respect for her as a human being, for her as a talent. Because I think सबसे पहले मैंने ही देखा था 15 साल पहले, जब हम रियलिटी शो में थे, तभी मुझे लगा था कि नहीं यार, क्या होता ना कुछ, मेरी शायद मेरी जिंदगी का पर्पस भी हो सकता है. When I met her, I really wanted her to succeed because I knew she had it. So let's just try and make her achieve whatever she wants. तो करते करते वो इतना इतना automatically flow करता ना. And then over a period of time, like she gave me Share and Grow. Right. I remember you. Yes, it just happened. One of your posts. Huh? So you know how life is a circle. I gave her what she wanted to achieve in her life, whatever I could in my you know vicinity, and it just comes back to me. And I the other day only I just posted something on Instagram. We were talking about something about Women's Day, and she told me, why don't you do a round table with Women's Day? She just gave me, it hit me so strongly. I said, wow, what an idea. Why don't I do this, you know? And in that overwhelming emotion, I said it. I said, thank you for giving me my purpose of life. Because unknowingly, she gave it to me. Right. I think two people come together to fulfill each other's purpose. Yeah, this is beautiful, yeah? This is how I feel and believe. Nice. Second question. Yes, please. Social media pe ek dusre ke liye pyar दिखाना कितना आप अग्री करते हैं? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं. इसलिए नहीं कि मुझे उससे कोई आपत्ति है या कोई परेशानी. एवरीवन हैज देयर इंडिविजुअलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू. माय पॉइंट ऑफ व्यू इज, सी माय रिलेशनशिप एग्जिस्टेड बिफोर सोशल मीडिया एग्जिस्टेड, व्हिच इज 15 इयर्स बिफोर. आई डोंट नीड टू वैलिडेट माय लव. आई डू नॉट नीड अ वैलिडेशन दैट हाउ मच आई लव हर बिकॉज शी इज सिटिंग नेक्स्ट टू मी. राइट. माय लव फॉर हर इज मोर इंपॉर्टेंट देयर. आपको दिखाना है, अच्छा लगता है आपको तो ठीक है, नहीं अच्छा लगता तो मत दिखाओ. But that is not the rule of validation for me. Actually, I wanted to talk on this forum because you know so many youngsters watch this. That social media is एक अलग ज़िंदगी बन गई है लोगों की. Absolutely, virtual life. हाँ, कि आपकी जो real life है वो तो मतलब एक social media की life बन गई है कि यही मेरी ज़िंदगी है. See, I keep saying पहली बात तो ये bubble है. उस bubble को पहचानना ज़रूरी है. जब आप पहचान सकते हो तभी उस bubble को फोड़ पाओगे. पहली बात ये. दूसरी बात आपको समझना जरूरी है प्लेटफॉर्म में गड़बड़ नहीं है कोई. अगर आप उसको सही इस्तेमाल करते हो तो सही है. आज हम भी तो सोशल मीडिया के थ्रू ही सारी बातें कह रहे हैं ना. सो इफ यू वांट टू यूटिलाइज इट लाइक माय सोशल मीडिया हैंडल, यू विल फाइंड इट मोस्ट ऑफ द थिंग्स वी विल ट्राई एंड जस्ट व्हाटएवर ईदर गिव बैक और मे बी आई एम व्हाटएवर कंट्रीब्यूशन इफ यू कैन डू. थोड़ा सा सब्सटेंस जरूरी है मुझे लगता है जिंदगी में. दिस इज फ्रॉम अस टू यू एंड आई होप यू लाइक इट. ओह हाउ स्वीट. थैंक यू सो मच. दिल से दिल जो बातें हुई आज मेरी और हिमांशु की. अगर आप लोगों को ये पसंद आया प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर टू द यूट्यूब चैनल शेयर एंड ग्रो इनिशिएटिव, जहाँ पे आप एक्टर्स की रियल लाइफ, उनकी रियल ज़िंदगी, उनकी रियल आई थिंक जो इमोशंस हैं उनके बारे में जान सकते हैं. सो प्लीज़ सब्सक्राइब टू दिस एंड गेट टू नो अस ऑफ द स्क्रीन, जो हम एक्चुअली हैं, जो द रियल मी लाइक वी से. आई थिंक जो आपने आज देखा ये रियल बरखा थी टू क्वाइट एन एक्सटेंट. हाउ नाइस, थैंक यू, दैट इज सच अ बिग कॉम्प्लीमेंट टू अस. या सो इट्स बीन ग्रेट. तो अगर आप द रियल एक्टर के रियल इंसान को देखना चाहते हैं प्लीज सब्सक्राइब टू इट राइट नाउ. थैंक यू दैट इज सच अमेजिंगली पुट इनटू वर्ड्स. ब्यूटीफुल. थैंक यू. द मोर वी शेयर द मोर वी ग्रो. थैंक यू सो मच एवरीवन. मेरा बचपन से ही ख्वाब ये था कि मैं एक हीरोइन बनूं. एक हीरोइन बनूं. मुझे हीरोइन बनना था. मेरी मम्मी ने मुझे एक डायरी दी थी ऐसी नोट बनाने के लिए, और मेरे पास अभी भी वो फोटोज है हिमांशु. वो यू विल नॉट अभी भी संभाल कर रखी है. हाँ, मैंने उस डायरी में लिखा था, पापा प्लीज मुझे बॉम्बे जाने दो, मुझे बहुत बड़ी हीरोइन बनना है. हमें पता नहीं है लाइफ हमें कौन सी बॉल मारने वाली है, चाहे वो काली हो सकती है, सफेद. वी हैव टू टेक इट, वी हैव टू मेक आवर शॉट करेक्ट. I think you have just said it in the correct words. Yes. मतलब जिंदगी कौन सी बॉल फेंकेगी कि आपको भी नहीं पता, मुझे भी नहीं पता, लेकिन आपको टैकल करना आना चाहिए. They sometimes you know people come to me and they ask me कि what should we do to get into acting, what should we do this and that, and I always tell them what's the most important thing is your family support. That is your first strength, you know. If you have that, you can achieve anything in your life. Bombay is a kind of a city जहाँ आपके पास अगर कुछ काम नहीं है ना, आपका मन नहीं लगता. बिल्कुल सही बात है, बहुत सही. आपका मन नहीं लगता. ये completely work oriented city है. Yes, मैंने 128 hours continuously पवित्र के set पे काम किया. Oh my God, guys, please clap for this. This is amazing. 128 hours. गली बॉय में एक dialogue भी है कि उसने मुझे वो talent दिया है ना, मैं उसकी इज्जत नहीं गवाऊंगा. And I believe कि मुझे वो talent है और उसने मुझे वो दिया है ना, तो मैं उसको बोलती हूँ कि मैं इसको, I want to give it back to you. What you have given to me. One relationship advice that you want to give it to viewers. No relationship advice. Okay.
No relationship advice. मैं किसी को कुछ नहीं बोलूंगी, सब अपने अपने तरीके से सीखो और आगे बढ़ो. कोई एडवाइस किसी के काम नहीं आती रिलेशनशिप्स में, ये फैक्ट है.